الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيجنبها الأتقى صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما دو دے پاک پڑی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ و علی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ سامعین محترم اور خاص طور سے یونیفارم والے پی ایل پی کے عزیزان گرامی آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ آپس میں گفتگو اور گپ شپ اور ادھر ادھر غیر ضروری حرکات ختم کر دی جائیں دائیں بائیں چلنے والے لوگ خطاب کی طرف متوجہ ہوں سپیکر کے اوپر بولنے والے بندے کا کوئی مقصد ہے اور خاص طور سے آپ کا بلایا ہوا مہمان خطیب خواہ وہ ٹوٹا پھوٹا آدمی ہو وہ جب اپنی گفتگو شروع کر دے تو آپ کا ادھر ادھر ٹہلنا گپے لگانا کانوں سے کان لگانا اور غیر ضروری حرکات کرتا ہوا نظر آنا خطیب کے خطاب کو ڈسٹرب کرتا ہے میں یہ تماشا نہ دیکھوں نہیں تو میں ادھر ہی بند کر دوں نہایت سنجیدگی سے اس بات کو لینا ہے اور سٹیج پر بھی کوئی ایسی ادھر ادھر حرکت نہیں ہونی چاہیے اس مکمل گزارش کے بعد ایک گزارش اور بھی ہے علماء بھی آئیں گے اور ہم دوسروں کو ادب سکھاتے ہیں میں نے اچھی طرح دیکھا ہے کہ بعض اوقات خود ہمارے اندر بھی ادبیاں ہوتی ہیں قرآن و سنت پڑھا جا رہا ہوتا ہے کوئی سٹیج پہ عالم کوئی پیر کوئی فقیر آ گیا ہے سارے قرآن و سنت سننا چھوڑ کے اس سٹیج استقبال کی کھپ میں پڑ جائیں گے یہ تماشے سنیوں میں ختم کر دو آپ کی صلاح کون کرے گا ہم خود کریں گے تو کام چلے گا ایمان سے بتاؤ امام مالک رحمت اللہ علیہ چلتے ہوئے ایک شاگرد نے پوچھا حضور وہ فلاں حدیث کس طرح ہے آپ نے اسے 20 سٹے ماری فرمایا چلتے ہوئے حدیث پوچھتے ہو لہرے سے بندہ آ رہا ہے جی موجے اور یہ جی ادھر میلہ لگا ہوا ہے آرام سے تشریف رکھیے اور کسی کے آنے پر ویلکم ماشاء اللہ میں خود جاتا ہوں کسی طرح جاتا ہوں میں پہلے کہہ دیتا ہوں میرے جانے پر آدھا نہ پڑے قرآن پڑھ میں نعت ہو رہی ہو تو بعد بیٹھ جاتا ہوں معافی چاہتا ہوں ہاتھ باندھ دیے ہیں یہ میرا فرض بنتا تھا اونچا بولنے کی ضرورت تھی میں آپ سے باہر نہیں تھا یہ ضرورت اب اتنا ٹائم تو عام طور پہ خطیب خطبے میں لے لیتے ہیں تو میں نے تو خطبہ کھینچ کے رکھا ہے اب آتے ہیں اپنے موضوع کی طرف اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو سلامت رکھے عزت دے آپ نے میری بات کو برداشت کیا اور بہت لوگوں نے پسند کیا کہ وڈیرا بندہ ہے بڈھا آدمی ہے تھوڑا جہا کھپ پیا تھا کام کیے گانے جھیک پیا کرتا ہے میں نے آپ کے سامنے اللہ پاک کے پاک کلام میں سے 30ویں سپارے سورۃ اللیل کی آیت نمبر 17 تلاوت کی ہے اس کا مطلب ہے سب سے بڑا متقی جہنم کے قریب بھی نہیں جائے گا اس پر تمام مفسرین کا اجماع ہے اتفاق ہے کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ اجمع المفسرون منا انہا نزلت فی ابی بکر پوری دنیا کے تفصیلیں لکھنے والوں کا اس پر اجماع اور اتفاق ہے کہ یہ آیت ابو بکر صدیق کی شان میں نازل ہوئی ہے قرآن ابو بکر صدیق کو سب سے بڑا متقی کہتا ہے اور آپ کو پتا ہونا چاہیے عزیزان گرامی کہ سب سے بڑا متقی
قرآن ولیوں کی پہچان کیا بتاتا ہے؟ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. یہ گیارہویں کے دن ہر بار یہ آیت پڑھی جاتی ہے کہ خبردار اللہ کے ولیوں کو کوئی خوف اور کوئی غم نہیں ہوگا. کون ولی ہیں؟ اگلی آیت ہے الذین آمنوا وکانوا یتقون. ولی وہ ہوتا ہے جس کا ایمان بھی ٹھیک ہو اور تقوی بھی ٹھیک ہو. تقوی والا ولی ہوتا ہے تو صدیق اکبر تو سب سے بڑا تقوی والا ہے, اتقا ہے. متقی ولی ہوتا ہے تو اتقا کون ہوتا ہے؟ متقی ولی ہے تو اتقا ولیوں کا سردار ہے. کشفی باتیں کرتے ہو, قرآن کے اوپر کشف کو رکھتے ہو. قرآن کہتا ہے سب سے بڑا متقی اور متقیوں کا امام, ولیوں کا سردار ابو بکر صدیق. امام اہل سنت شاہ احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ نے اس لفظ اتقا سب سے بڑا متقی اس ایک لفظ پر 100 صفحے کی عربی میں کتاب لکھی. آپ اہل علم جانتے ہیں کہ عربی کے ایک ایک صفحے کو اردو میں ترجمہ کریں تو کم از کم 2 صفحے بن جاتے ہیں, اور فتاوی رضویہ کے صفحے بھی بڑے ہیں, وہ واقعی 200 سے زیادہ صفحے بن چکے ہیں. فتاوی رضویہ کے اندر یہ پورا رسالہ چھپا ہوا ملتا ہے. اعلی حضرت اتقا کے لفظ کی تشریح میں فرماتے ہیں کہ سب سے بڑا متقی سب سے بڑا ولی ہے, اور متقی اس وقت تک بندہ نہیں بن سکتا جب تک عالم نہ ہو. تو جو سب سے بڑا متقی ہے وہی سب سے بڑا عالم ہے. اور پھر فرماتے ہیں قرآن کہتا ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تم میں سب سے زیادہ اللہ کے نزدیک مکرم اور عزت و آبرو والا وہ ہے جو سب سے بڑا متقی ہو. تو سب سے بڑا متقی ابو بکر صدیق ہے, تو سب سے زیادہ رتبہ اور اکرام بھی اللہ کے ہاں اگر کسی کا ہے تو اس کا نام ابو بکر صدیق ہے. ایک لفظ اتقا سے صدیق اکبر کی افضلیت بھی اعلی حضرت نے دکھائی ہے, عالمیت یعنی سب سے بڑا عالم ہونا بھی ثابت کیا ہے, اور سب سے بڑا ولی ہونا اور ولیوں کا سردار ہونا بھی اسی ایک لفظ سے ثابت ہوتا ہے. اسی طرح قرآن کی اور بہت سی آیتیں ہیں جن میں صدیق اکبر کی فضیلت اور افضلیت دونوں ثابت ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 40 میں ارشاد فرماتا ہے اِلَّا تَنصُرُوهُ فَقَدْ نَصَرَهُ اللَّهُ, اے لوگو اگر تم میرے محبوب کی مدد نہیں بھی کرو گے تو اللہ اپنے محبوب کی مدد کر چکا. کیسے؟ اِذْ اَخْرَجَهُ الَّذِينَ كَفَرُوا ثَانِيَ اثْنَيْنِ اِذْ هُمَا فِي الْغَارِ, جب کافروں کی وجہ سے میرے محبوب نے اپنا شہر چھوڑا تو وہ 2 میں سے دوسرا تھا جب وہ غار میں تھے. اِذْ يَقُولُ لِصَاحِبِهِ, جب وہ اپنے یار سے کہہ رہا تھا لا تحزن ڈر نہیں اِنَّ اللَّهَ مَعَنَا, اللہ ہم دونوں کے ساتھ ہے. میں نے ٹھیک ٹھیک ترجمہ آپ کو سنایا ہے. یہ آیت تو آپ پہلے بھی سنتے رہتے ہوں گے لیکن ذرا غور کرنا, آغاز یہاں سے ہو رہا ہے اِلَّا تَنْصُرُوهُ فَقَدْ نَصَرَهُ اللَّهُ, دنیا والوں اگر میرے نبی کی خدمت اور مدد تم نہ بھی کرو گے تو میں خود اپنے محبوب کی مدد کر چکا. اور کیسے کر چکا؟ ابو بکر صدیق کے ذریعے سے کر چکا. اچھا یہاں سیدنا حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور متعدد اولیاء کے اقوال ملتے ہیں کتابوں میں. وہ فرماتے ہیں کہ یہ جو اللہ نے فرمایا لوگو اگر تم میرے نبی کی مدد نہ بھی کرو گے تو میں خود کر چکا ہوں, فرماتے ہیں حسن بصری فرماتے ہیں کہ اس آیت میں ان اللہ ذم الناس كلهم ومدح ابا بکر, اللہ تعالی نے پوری دنیا کی مذمت کی ہے اور ابو بکر کی مدحت بیان کی ہے. ذم الناس كلهم, سب کی مذمت اور ایک ابو بکر صدیق کی مدحت. عزیزان گرامی صدیق اکبر کی مدحت کا لفظ حسن بصری بول رہے ہیں
और दलील कुरान से दे रहे हैं इल्ला तंसुरु फकद नसरहुल्ला, पता चलता है कि सिद्दीक अकबर की मिदहत अल्लाह कुरान में कर चुका है और सहाबा किराम की मिदहत है कुरान में इज्तिमाई तौर पर मौजूद है, लेकिन इनफरादी मिदहत अगर की मौजूद है किसी की मौजूद है तो उसका नाम एक सिद्दीक अकबर है। अच्छा फिर इसके अगले अल्फाज क्या है, सानी सने दो में से दूसरा। अब यहां मुफस्सरीन ने अहादीस के सामने दीगर दलाइल के सामने सोच समझ कर फैसला देने की कोशिश की कि सानी सने दो में से दूसरा, दो में से दूसरा, पहले हुजूर है तो दूसरा सिद्दीक है या पहले सिद्दीक है तो दूसरे हुजूर है। किताबें पढ़ के देख लो मुताले वालों, आपको पता चलेगा कि मुफस्सरीन की कुव्वत फैसला और कुव्वत मुमय्यजा जवाब दे दे गई है, उनसे फैसला नहीं हो पाया कि दूसरा सिद्दीक है या दूसरा हुजूर है। वैसे एक हदीस आपको सुनाने लगा, ये हदीस सही बुखारी में मौजूद है। नबी करीम रऊफ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दफा सिद्दीक अकबर और फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आपस में नोक झोंक सुनी, बरादराना नोक झोंक हो जाती है और ये सुनिए तो अल्लाह ताला ने तहकीक अता फरमाई है कि ऐसी बातों को बरादराना नोक झोंक करार देते हैं, कोई और होता तो पता नहीं क्या बात का बतंगड़ बना दे, तो ये होता रहता है। तो बुखारी में हदीस है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आगे पीछे होकर दोनों पहुंच गए। सिद्दीक अकबर ने अर्ज किया या रसूलल्लाह कौन तो अजलम, खता मेरी थी। नबी पाक उधर उमर फारूक के पास मौजूद है, नबी पाक अलैहिस्सलाम समझ गए, निगाह नबुव्वत ने हकीकत को भांप लिया, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिद्दीक अकबर की शान में खुतबा दिया। ये खुतबा शान है सिद्दीकी, आधे आधे खुतबे लोगों को सुनाते हैं, हुजूर ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अनगिनत खुतबे फकीर के सीने में मौजूद हैं, जो मुख्तलिफ यारों मुख्तलिफ सहाबा इकराम और मुख्तलिफ मुकद्दस खवातीन की शान में हुजूर ने इरशाद फरमाया। हुजूर का खुतबा आयशा सिद्दीका की शान में बुखारी में मौजूद है, हुजूर का खुतबा सैयदा ज़हरा पाक की शान में सही बुखारी में मौजूद है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुतबा अपने चचा हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब की शान में मुस्नद अहमद में सही सनद के साथ मौजूद है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुतबा सिद्दीक अकबर की शान में बुखारी में मौजूद है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुतबा सिना अली मुर्तजा की शान में मुस्नद अहमद और दीगर किताबों में मौजूद है, सब प्यारों की शान में खुतबे मौजूद है। एक एक सुनाकर उम्मत मुस्लिमा को अधूरी मालूमात फराहम करने वालों, आम मैदान में हम दिखाते हैं कि किस किस की शान में क्या क्या खुतबा इरशाद फरमाया गया है। सिद्दीक अकबर की शान में ये एक नहीं है तो बहुत खुतबे हैं, हमारा काम है दिखाना। हुजूर का इस कायनात में आखिरी खुतबा भी सिद्दीक की शान में है, वो अभी और है, वो भी बुखारी मुस्लिम है। हमारे सामने डाइजेस्ट और अखबार पढ़ने वालों को हम जब सियासत और बुखारी दिखाते हैं तो इमाम बुखारी के खिलाफ बोलने लगते हैं। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबे में इरशाद फरमाया या अय्युहन नास, ये जो अल्फाज है ना या अय्युहन नास, ये अल्फाज ही बता रहे हैं कि ये खुतबा है। ऐ लोगो इन्नल्लाह बअसनी इलैकुम वकुलतुम कज़बता, जब मुझे अल्लाह ने रसूल बनाकर लोगों में भेजा तो लोगों ने मेरे मुंह पे कहा कि आप गलत कहते हो, माज़ अल्लाह मुंह पे कहा कुल तुम कज़बता, वाहिद मुज़क्कर मुखातब, वकाल अबू बकर सदका, सदका वाहिद मुज़क्कर गायब, अबू बकर मेरी गैर मौजूदगी में लोगों से उलझता रहता था, लोगों को कायल करता था मेरा महबूब जो कहता है सच कहता, यह शान है सिद्दीकी, यह शान है तस्दीक। अब अगले अल्फाज सुने, सुना ईमान और सीने की खिड़कियां खोल के अगले अल्फाज सुन। आका ने फरमाया फहल अंतुम तारिकूली साहिबी, फहल अंतुम तारिकूली साहिबी, लोगो मेरी खातिर मेरे यार को रहने दोगे, मेरे यार को मेरे लिए छोड़ोगे, मैं जानू मेरा यार जाने, एक मैं हूं एक मेरा यार हो, दुनिया नेड़े ना आए, मैं जानू मेरा यार जाने, फल तो कार्य पूरी साहिबी की यही मतलब है, यही तस्वीर है, यही माना है। मैंने कुछ नहीं मिलाया, फल अंतुम तारिकू
क्या तुम रहने दोगे ली मेरी खातिर साहिबी मेरे यार को। अब इसकी वजाहत है, मैं जाना तो मेरा यार जाना, ये भी ठीक है। मेरे लिए इसको छोड़ दो, ये भी ठीक है। इसे मेरे हवाले कर दो, मुझे इसके हवाले कर दो, ये भी ठीक है। तुसी बिच ना आओ, ये भी ठीक है। अच्छा, ये सही बुखारी में हदीस यहां खत्म हो जाती है। अजीज अलग्रामी, मुस्तदरक के हाकिम में एक हदीस दो जगह पर मौजूद है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हसन बिन साबित से पूछा, अकुल तफी अबी बकर शैया, क्या तुमने अबू बकर सिद्दीक की शान में कुछ कलाम लिखा है? और अर्ज कीजिए, हुजूर लिखा है। फरमाया, कुल हत्ता अस्मा, मुझे सुना, मैं सुनना चाहता हूं। यहां आला हजरत यह नकल करके लिखते हैं कि इस कायनात में अगर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने किसी की मनकबत और शान की फरमाइश की है तो या हुजूर ने अपनी नात की फरमाइश की है या अबू बकर सिद्दीक की मनकबत की फरमाइश की है। इन दो हस्तियों के अलावा हुजूर ने किसी और की मनकबत की फरमाइश नहीं की। अब हमारी महफूजा में सिद्दीक अकबर की मनकबत की फरमाइश होनी चाहिए कि नहीं? जो फरमाइश हदीस से साबित है उसको पीछे किया हुआ है, जो सीने के जोर से उठती है उसको आगे किया हुआ है, और जिसकी मिदहत है कुरान करता है सबकी मजम्मत, और इसकी मिदहत उसकी मिदहत को कोई कैसे फरामोश कर सकता है? अब वो वक्त आ चुका है कि इंसानियत और सुन्नियत और इस्लाम बेदार हो जाए। तो हसन ने वो कलाम सुनाया हुजूर की फरमाइश पर। या एक और बात भी अर्ज कर देना चाहता हूँ, इससे पहले जो मैंने बुखारी की हदीस सुनाई है कि हुजूर ने फरमाया मेरी खातिर मेरे यार को रहने दो, ये हदीस हसन बिन साबित के दीवान में भी मौजूद है। और वहां लिखा हुआ है कि जब हुजूर ने फरमाया ना कि मेरी खातिर मेरे यार को रहने दो, तो उस वक्त हसन पास थे, हुजूर ने उनसे कहा हसन सुनाओ जरा वो कलाम, बोला हुजूर ने पहले सुना हुआ था, आज दोबारा फरमाइश हो रही है, सुनाओ वो कलाम, हो जाए वो कलाम। माकुल तफी या वफी अभी बकर, जो तूने मेरे और अबू बकर के बारे में इकट्ठा लिखा है, कलाम भी दोनों का इकट्ठा लिखा गया। अब ये मैंने तीन हदीसें आपको सुनाई, बुखारी की हदीस अलग, मुस्तदरक हाकिम में दो जगह पर हदीस अलग, और दीवान हसन के अंदर इस सियाक व सबाक के साथ अब सुनाने लगा हूं हसन बिन साबित का कलाम। उन्होंने कलाम सुनाया मुतअद्दिद किताबों में, इसके मुख्तलिफ अशआर बिखरे हुए, बाज़ किताबों में पांच इकट्ठे हैं, बाज़ में तीन इकट्ठे हैं, बाज़ में दो इकट्ठे हैं, आपको तीन सुनाने लगा। हज़रत हसन ने अर्ज किया, इज़ा तज़क्कर तशज्जुद मिन अखी सिक़तन फ़ज़कुर अखाक अबा बकर बिमा फ़अला, जब भी इस उम्मत के बेहतरीन और मजबूत मर्दों की बात छिड़े तो अबू बकर की बात जरूर करना, इसलिए कि उसने क्या कुछ करके दिखा दिया। फज़कुर अखाक अबा बकर बिमा फ़अला, उसने करके क्या दिखाया, इसका जिक्र जरूर करो। नोट करो जी ये बात, हूं है ना कि भाई जिन्ने चिर सुनिए दी थोड़ा अल्लाह के प्यारे का जिक्र ना हो तो सुनिए दी मैं बदल नहीं सकती। ये ढोले भाई भरे हुए तुमने हसन बिन साबित हुजूर के सामने कह रहे हैं कि मुसलमानों की महफिल उस वक्त तक सजनी ही नहीं चाहिए जब तक सिद्दीक अकबर का जिक्र ना हो। याद रखो, सब अल्लाह के वलियों का जिक्र करना गुनाहों का कफारा है। जिक्र अबू बकर उमर उस्मान और जिक्र अली सब गुनाहों का कफारा है, लेकिन यहां बात सिद्दीक अकबर के जिक्र की हो रही है कि यहां फरमाया जब भी अल्लाह के प्यारों की बात चले तो अबू बकर का जिक्र जरूर किया करो। इससे अगले अल्फाज है, अगला शेर है, वसानी सुनैन फिल गार मुनीफ बकर, वो दो में से दूसरा था जब वो ऊंची गार में थे, पहाड़ी गार में थे, ताफर अतफ वो भी इसाइद जबला, और दुश्मन गार के इर्द गिर्द चक्कर लगा रहा था। वकाना हिब्ब रसूलिल्लाह कद अलिमु मिन अल बरीजत लम यादिल बिही रजुला, ये हुजूर के सामने पढ़ा जा रहा है। अबू बकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महबूब है, वकाना हिब्ब रसूलिल्लाह, हिब्ब रसूल का मन होता है महबूब रसूल,
رسول اللہ اللہ کے محبوب ہیں, ابو بکر حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا محبوب ہے. اس لیے ہمارے علماء قرطبی وغیرہ نے لکھا ہے کہ جو رتبہ حضور کو اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہے وہی رتبہ ابو بکر صدیق کو حضور کی بارگاہ میں حاضر. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, شان صدیق اکبر, شان صدیق اکبر, نعرہ حیدری. وکان حب رسول اللہ قد علیہ, وہ اللہ کے رسول کا محبوب ہے. ایک اور بات کر دوں, تمام ذخیرہ حدیث کے اندر دو ہستیاں ایسی ہیں جن کو رسول اللہ کا محبوب کا لقب ملا ہے. محبت سب کی بیان ہوئی ہے کتابوں میں, حدیثوں میں, محبت ابو بکر بھی ملتی ہے, محبت عثمان و علی بھی ملتی ہے, محبت زہرا و عائشہ بھی ملتی ہے, بہت سے صحابہ کی محبتیں ملتی ہیں, تمام صحابہ کی محبت کے ذکر پر الگ حدیثیں ملتی ہیں, تمام اہل بیت کی اکٹھی محبت پر بھی الگ حدیثیں ملتی ہیں. یہ ہم ساتھ ساتھ واضح اس لیے کرتے ہیں کہ کوئی بدگمان ہمارے بارے میں بدگمانی نہ. یہ سب باتیں درست, میں کیا کہہ رہا ہوں غور سے سن, محبوب رسول ہونے کا لقب صرف دو ہستیوں کو ملا ہے, ایک ابو بکر صدیق ہیں, حضرت دوسرے اسامہ بن زید ہیں. اسامہ بن زید کو حب الرسول بخاری میں کہا گیا ہے. تو یہاں بھی فرمایا وَكَانَ حِبَّ رَسُولِ اللَّهِ قَدْ عَلِمُ, وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا محبوب ہے, اور قَدْ عَلِمُ اس کا معنی ہے دنیا جانتی ہے. من البریہ تلم یعدل بہ رجلا, من البریہ اس کا مطلب ہوتا ہے پوری دنیا اور انسانیت کے اندر لم یعدل بہ رجلا, ایک بندہ بھی ابو بکر کی برابری کرنے والا نہیں ہے. سنیا بڑے ڈاڑے ڈاڑے اور بڑے بھاری الفاظ حدیثوں کے اندر صدیق اکبر کی شان میں بیان ہو رہے ہیں. آج تک ہم بھولے لوگوں نے صدیق اکبر کا فاروق اعظم آدھا مال لے آیا اور صدیق اکبر سارا مال لے آیا یہی ہم نے سنایا ہے. یہ باتیں بالکل درست ہیں لیکن معاملہ اس سے بہت آگے ہے. خدا کی عظمت کی قسم, بعض تابعین کے بارے میں سنا تھا کہ کسی نے سوال کیا کہ ابو بکر عمر افضل ہیں یا عثمان و علی افضل ہیں, تو وہ کھڑے ہو گئے, کانپنے لگے, کھونڈا ہاتھ سے گر گیا. کہنے لگے میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ وقت آئے گا کہ ابو بکر عمر کے بارے میں یہ باتیں ہوں گی, ان کو نہ چھیڑا ہو ان کے معاملات کو تم سمجھ نہیں سکتے. کتنے تگڑے لوگ ہیں. عزیزان گرامی, حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب قرۃ العینین میں لکھا کہ میں نے کشفی اور روحانی طور پر محسوس کیا کہ حضور سورج ہیں اور سیدنا علی مرتضیٰ چاند ہیں. میں سوچوں میں پڑ گیا ابو بکر و عمر کہاں گئے, سورج کے بعد تو چاند ہوتا ہے. پھر کہتے ہیں مجھے روحانی نگاہ سے مشاہدہ کرایا گیا کہ ذرا غور تو کر سورج کے اندر دیکھ. میں نے سورج کے اندر دیکھا تو اس سورج کے کناروں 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 کے اوپر ابو بکر و عمر کا نور موجود تھا. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, یہ حضور سے جدا نہیں ہے. نفس رسول کی کہانیاں سنانے والا یوں ہوتا ہے, اتحاد یوں ہوتا ہے, نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ سنگت و یگانگت. اور اس کا عکس آج بھی دیکھنا ہے تو روضہ اور گنبد خضرا پہ جا کے دیکھنا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, دونوں آج بھی اس سورج کے ساتھ ہے. لیکن یہ بھی تو یاد رکھو نا کہ چاند کون ہے, اس کی عظمت کو بھی سلام کرنا پڑے گا جس کو اللہ تعالیٰ نے چاند جیسا رتبہ عطا فرمایا ہے. لیکن ابو بکر عمر اس سے بڑھ کر ہیں کہ وہ سورج سے ہی جدا نہیں ہے. یہ ایک اچھی بات تھی, اس کا قرآن و سنت سے کوئی تعلق نہیں لیکن میری سابقہ گفتگو کے کانٹیکسٹ اور سیاق کے ساتھ یہ بات جڑتی ہے اور مدلل گفتگو کے ساتھ اس کا بڑا گہرا کنسرن ہے. یہ جی ثانی اسنین کے لفظ کی مختصر سی وضاحت تھی. ایک تھا کہ سب کی مدحت کی بجائے صدیق اکبر کی مدحت, اور دوسرا تھا کہ ثانی اسنین کون ہے اور صدیق اکبر کی ثانی اسنین ہونے کے حوالے سے کیا شان ہے. اسی آیت کے اندر تیسرا لفظ ہے یقول للصاحب,
जब अपने यार से कह रहा था, साहिब का माना साहिब, यार साहबी, सब हमारे समझने समझाने के लिए बिल्कुल दुष्ट है, मुहक्कक है। यहां उलमा ने लिखा है कि किसी भी सहाबी की सहाबियत का इनकार करने से बंदा फासिक हो जाएगा, सुनियों से खारिज हो जाएगा, लेकिन अबू बकर सिद्दीक की सहाबियत का इनकार किया तो इस्लाम से खारिज हो जाएगा, इसलिए कि अबू बकर की सहाबियत कुरान में बयान हुई है। और एक बात यहां और सुन लीजिए, इस आयत की तफसीर में सुनियों ने तो जो कुछ लिखा है ना, वो तो मुत्तफिक के तौर पर एक जैसी बातें हैं। एक और मकतबा फिक्र की किताब है तफसीर कुम्मी, नाम ही काफी, तफसीर कुम्मी, उसमें इसी आयत के तहत तफसीर अरबी में है, जिसकी मर्जी है जाके पढ़ ले, नहीं मिलती तो हमारे पास मौजूद है, झूठे बे खुदा की लानत, जो कुछ बताने लगा हूं इसी तरह उसके अंदर लिखा हुआ है। उसमें लिखा हुआ है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार में मौजूद थे और फलां भी साथ था। कौन साथ था? फलाना, पंजाबी में कहते हैं फलां भी साथ था। पता चल रहा है कि ना लेना भी बड़ा औखा है। अजीज आले ग्रामी, अगर तो ऐसा ही लिखा हुआ है तो उनके मानने वाले आज ही जाके इस किताब के अंदर जो फलां पढ़ के सोचो में पढ़ जाएं, उनको छोड़ दें कि तुम सीधी गल करने भी नहीं आई। भाई मैं सिर्फ मजाक बंदों को दावत फिक्र दे रहा हूं, और फलां ने जब वो घर में मौजूद थे तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस फलां से कहा कि मुझे यहां पर हजरत जाफर तैयार की बात हो रही है, मुझे अपने चचा का बेटा जाफर तैयार कश्ती में नजर आ रहा है, वो सफर करके आ रहे थे हबशा से, और इधर फरमाया कि अंसारी जो मदीने में हमारा इंतजार कर रहे हैं, मैं उन्हें अपने घरों के सहन में बैठा हुआ यहां से देख रहा हूं। तो उस फुला ने कहा हुजूर मुझे भी दिखाएं, हुजूर ने उस फलां की आंखों पे हाथ फेरा, उस फलां ने कहा हुजूर मुझे भी सब कुछ नजर आने लगा है, हुजूर ने फरमाया तू सिद्दीक है, तफसीर कुम्मी। तो पहलो फलां फलां आख के पीछे अपना ही बेड़ा बोर्ड छड़िया, तो कोई जट सी ने तो सैयद बन बैठा, राज किसी ने मिला तो उन्होंने पूछा तुम कौन हो, उसने कहा जी हम सैयद हैं। अच्छा वो पीछे जेड़े आंदे पे ओ कौन है, आखण लगे ओ भी जाट ने, पांडा फुट गया। पहले फलां फलां कह कह के आखिर ते नाम ले सकया, तू सिद्दीक है। अजी सारे ग्रामी, मैं दोबारा बता रहा हूं, मैं हाथ बांध के करता हूं, भाई तकदीर करते वक्त बंदे थोड़ा जोर शोर दिखाते रहते हैं, लेकिन मैं ईमानदारी से बड़े ठंडे दिल से हाथ बांधकर मिन्नत करके अपने उन अजीजों को समझाना चाहता हूं जो उधर फंसे हुए हैं। अगर तो ये बात है और बड़ी मोतबर किताब है, अरबी में इनकी कम ही तफसीर है, क्योंकि कुरान शरीफ की तरफ इनका ध्यान को नहीं होता, ये सुन्नी अल्हम्दुलिल्लाह कुरान पढ़ते पढ़ाते हैं, क्योंकि हुजूर हमें यही सबसे बड़ी तालीम देकर गए। तो ये तो जरा शेर व शायरी और ये शोर सवाद की तरफ लगे रहते हैं, तो इन लोगों ने अपने तबकों को भी बाज अंदर वालों को भी परेशान किया हुआ है। तो फिर जरा सोचो में पढ़ जाओ, आज के बाद सिद्दीक अकबर के बारे में जुबान संभालना शुरू कर दो, कम अज कम इतना जरूर करें, फिर ना कहना कि हमें बड़े मजे आराम और सुरूर के साथ तो समझाता ही कोई नहीं था, जो भी आता था वो उछल कूद के तरह नहीं, ऐसी कोई बात। ये मैंने आपके सामने वसे जो जन्नत वाले अतका वाली आयत भी पढ़ दी, और ये सूरत तौबा की आयत नंबर 40 भी इख्तिसार के साथ वजाहत के साथ बयान कर। अजीज ग्रामी, तीसरी आयत में अल्लाह की मिसाल समझ है, बल्लजी जा अभिषित के वसत्ता कभी ही, एक सच लेकर आया और दूसरे ने मेरे सच्चे की तस्दीक की। यहां भी उलमा ने जो किताबों में लिखा हुआ है या इजमा है या कम अज कम जमहूर का फैसला है कि यहां भी सत्ता कभी ही
जा अब इस सदक सच लेकर आया, इसका मतलब है हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और सदक के ही जिसने महबूब की तस्दीक की, इससे मुराद है अबू बकर सिद्दीक। हम इजमाई और जमहूरी बातें करते हैं और दूसरे लोग किया कहा गया है ऐसा लफ्ज किसी किताब में मिल जाए तो वो लेके दमाग मारने लगते हैं। ये कीले शीले किताबों में होते रहते हैं, कौल वो होता है जो कौल मुख्तार हो। एक आध बात कैसे बिखरी पड़ी, गिरी पड़ी, किसी ने बोली, अधूरी बोली, ऐसी चीज उठा के कुरान और हदीस के ऊपर मुसल्लत कर देना, ये किसी मुहक्किक को जेब नहीं देता। हमारी बुजुर्गों की किताब है फतावा शामी, उसमें लिखा हुआ अल-फुतिया बिल-कौल अल-मर्जूह जहल वखरक लिल-इजमा। ये कीला के साथ कही गई बात कहा गया है, ऐसी बातों को अहमियत देना और इनकी बिना पर फतवे देना जाहिलों का काम है और इजमा को फाड़ने वाले मुनकरीन इस्लाम का काम है। यहां सिद्दीक की तस्दीक की बात होने लगी है तो सुना हदीस अबू याला में मौजूद है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लम्मा उरिदा बी इलस समा, जब मुझे आसमानों पर ले जाया गया फरमा मररत तो समाए इल्ला वजदतु फीहि इस्मी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अबू बकर सिद्दीक खल्फी, मैंने हर आसमान पर लिखा हुआ देखा, लिखा होता था मुहम्मदुर रसूलुल्लाह और मेरे साथ फौरन आगे लिखा होता था अबू बकर सिद्दीक। तिब्रानी में एक हदीस है, सैयदना अली मुर्तजा रजी अल्लाह तआला ने फरमाते हैं अल्लाह की अजमत की कसम लल्लाहु अंजला इस्मा अबू बकर सिद्दीक में समाए, अल्लाह ताला ने आसमान से अबू बकर का नाम सिद्दीक खुद नाजिल किया है। हुजूर ऊपर देखकर आए, अली मुर्तजा कहते हैं कि वहां से नाजिल हुआ है और जब नीचे आया तो सिद्दीक अकबर ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेराज की सबसे पहले तस्दीक की तो पूरी दुनिया तक भी ये पैगाम पहुंच गया। हदीस में आता है कि हुज़ूर ने जिब्रील अमीन से पूछा कि मैं यूसुफ देखो नहीं, मैं जब मेराज की बात करूंगा तो मेरी तस्दीक कौन करेगा? काला जिब्रील, जिब्रील ने जवाब दिया यूसुफ देखो का अबू बकर फइन्नहु सिद्दीक, आपकी तस्दीक अबू बकर करेगा इसलिए कि वो है ही सिद्दीक। मैं बहुत बातें थोड़े से टाइम में खींच के कर रहा हूं। सिद्दीक उसे कहते हैं जिसके ईमान की घंटी कोई ना हो, घंटी पंजाबी में घंटी निगलने के लिए जोर लगाती है, जिसकी घंटी ना हो, जो महबूब ने मुंह में डाला सीधा अंदर, सबकी ईमान में घंटियां हैं, सिद्दीक अकबर के ईमान में घंटी नहीं है, सिद्दीक अकबर सीधा जो हुजूर फरमाते हैं अंदर जाने देता है। इसलिए हदीस में मौजूद है, सही हदीस है, इब्ने इसहाक वगैरह और दूसरी किताबों में मौजूद है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपने तस्दीक की बात करते फरमाया जिस बंदे को भी मैंने जिसको भी इस्लाम की दावत दी है इल्ला वकानत लहू कब्बतुन वतरद्दुदुन वनज़रा, हर बंदे ने सोच समझ से काम लिया है, तरद्दुद से काम किया है, नज़रुन गौर खौज किया है, मोहलत ली है इल्ला अबा बकर, जैसे अबू बकर से मैंने कहा अबू बकर वाहिद बंदा है जिसने सोचना भी गवारा नहीं किया, महबूब जो कहते हो सर पे भी कबूल है आंखों पे भी कबूल। यह वल्लज़ी जा अबिस्सिद्क वसद्दक बिही, बातें दलील से हो रही हैं, गुस्सा करने की जरूरत नहीं है, कुरान और सुन्नत के सामने गुस्सा नहीं किया जाता, सर झुकाया जाता है। मैंने शान सिद्दीक अकबर, अफजलियत सिद्दीक अकबर और सिद्दीकियत सिद्दीक अकबर पर तीन आयतें आपके सामने रख दी। अब हदीसों का तो कोई हिसाब ही नहीं है ना जी, हजरत मखदूम मोहम्मद हाशिम ठठवी रहमतुल्लाह अलैह ने 800 से ज्यादा हदीसें सिद्दीक अकबर की अफजलियत पर बयान की है, 500 से ज्यादा सैयद अली मुर्तजा के फरमान बयान किए हैं और शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब तकमील ईमान के सफा नंबर 64 पे लिखते हैं कि कुरान और सुन्नत अभी बहुत ऊंची चीज है, सिर्फ और सिर्फ हजरत अली मुर्तजा रज़ी अल्लाह तआला के इरशादात ही अगर जमा किए जाएं
तो अबू बकर सिद्दीक की अफजलियत नहीं सिर्फ बल्कि इस अफजलियत का कती होना साबित करने के लिए अली मुर्तजा के इरशादात आलिया काफी है। और हुजूर गौस पाक इरशाद फरमाते हैं कि इस मसले में कि अबू बकर सबसे अफजल हैं, खुद हजरत अली मुर्तजा तमाम सहाबा में ज्यादा सख्त थे, आपने इसका सबसे ज्यादा नोटिस लिया। अजीज़ अली मुर्तजा रज़ी अल्लाह अन्हु का फरमान कई किताबों में इमाम दारकुतनी ने भी नकल किया है, अल मुख्तलिफ अल मुख्तलिफ, और इमाम अहमद बिन हंबल उनकी किताब किताबु सुन्ना है, उसके अंदर मुतअद्दिद मकामात पर और इब्ने असाकिर के अंदर कई सनदों के साथ बेशुमार ताबईन से यह कौल मरवी है। अली मुर्तजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, मन फद्दलनी अला अबी बकर व उमर फकद जल्लतु हत्ता मुफ्तरीह, जिसने मुझे अबू बकर और उमर से अफजल कहा मैं उसे 80 कोड़े मारूंगा। एक हदीस में आता है ये 80 बंदा खुद इस हदीस को रिवायत करता है, 80 बंदा इब्ने माजा में और मुस्नद अहमद में बेशुमार मकामात पर यह हदीस मौजूद है। सैयद अली मुर्तजा रज़ियल्लाहु तआला फरमाया इन्ना खैरा हाज़िहिल उम्मत अबू बकर सुम्मा उमर, इस उम्मत में सबसे अफजल अबू बकर है और अबू बकर के बाद उमर। एक हदीस किताब आसार में इमाम अबू यूसुफ ने जो इमाम आजम अबू हनीफा के शागिर्द हैं और इमाम बुखारी से तकरीबन 70-80 साल पहले के बुजुर्ग हैं, इमाम बुखारी से इमाम बुखारी के दादा के उम्र के हैं, उस जमाने में किताब लिखी गई, उसके अंदर लिखा हुआ 924 हदीस नंबर है। क्या लिखा है, एक बंदे ने सैयद अली मुर्तजा रज़ियल्लाहु तआला से कहा मा रअयतु मिस्लक, हुजूर मैंने आप जैसा बंदा नहीं देखा। अब आप अजीब लोग थे, नफ्स तो था ही कि इस बात पे खुश हो जाते, आपने फरमाया बड़े कूल माइंडेड होकर आपने पूछा अरअयत रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या तुमने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है? उसने कहा नहीं हुजूर नहीं देखा। फरमाया अरअयत अबू बकर व उमर, क्या तुमने अबू बकर और उमर को देखा है? उसने कहा हुजूर नहीं देखा। फरमाया बच गए हो, अव कुंत इन्नी रअयतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर तुम कहते कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा है तो मैं तुम्हें गदरब तो उन्हों का मैं तुम्हें कत्ल कर देता, क्योंकि तुमने मुझे हुजूर से कैसे पढ़ाया। और भला खोलता इन्नी रईत अबू बकर व उमर, अगर तुम कहते कि मैंने अबू बकर उमर को देखा है ना औजा तो दरबन, मैं तुम्हें 80 कोड़े मारता, तुमने मुझे अबू बकर उमर से अफजल कैसे कहा। या एक और बात पे कबले और है सुना, ये ना सोचना कि आप आज ही में कर रहे थे, सोचो ना इस हदीस ने तुम्हारी इस सोच का कबाड़ा कर दिया, क्योंकि जिक्र साथ मुस्तफा करीम का भी है, हुजूर के मामले में भी आप आजसी कह रहे थे कि आप हुजूर से अफजल थे, कैसे आजसी के तौर पर यह बात की है? जब हुजूर का तज़किरा बीच में छिड़ा तो गलत तारीफों तावीलों तौजीहों और यहूदियाना डंडियों का जवाब आ गया। और एक और बात भी, अगर अबू बकर उमर ही की बात हो तो फिर भी आज से कहिए कोई तरीका नहीं होता कि अगले को 80 कोड़े मारने शुरू कर गिन के 80 70 90 नहीं 80, ये 80 का अर्थ कैसे लूटा गया? ये आज ही नहीं है, ये तहकीक है, इसलिए कि मुफ्तरी की हद होती ही 80 कोड़े है। मुफ्तरी का माना होता है जो किसी पर बदकारी का झूठा इल्जाम लगाए उसकी ये सजा है। हमारे उलमा ने लिखा है कि 80 कोड़े आपने मुफ्तरी की हद ढूंढी कैसे? अली मुर्तजा के इस फरमान की तशरीह की हुई उलमा ने सुना, हदीसों में आता है कि हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु के जमाने में फारूक आजम ने सहाबा इकराम की मीटिंग बुलाई, सैयद अली मुर्तजा रज़ियल्लाहु अन्हु भी उस मीटिंग में मौजूद थे। मशवरा यह करना था कि शराबी की सजा क्या होनी चाहिए। ने फरमाया कि उसकी सजा 80 कोड़े होनी चाहिए, बात हो रही है शराबी की सजा की, 80 कोड़े होनी चाहिए। कैसे? आपने बताया शराबी जब शराब पीता है तो नशे में आता है,
जब नशे में आता है तो औल फौल बोलता है, जब औल फौल बोलता है तो इल्जाम लगाता है, और जब इल्जाम लगाता है तो मुफ्तरी और इल्जाम लगाने वाले की सजा 80 कोड़े बनती है। बोला मुर्तजा की तहकीक ने मुफ्तरी की सजा शराब पीने वाले के लिए दलाइल के साथ साबित की, तमाम सहाबा ने इस पर मुत्तफिका तौर पर आमीन कह दी। आज तक पूरी दुनिया इस्लाम के अंदर शराब पीने वाले की सजा 80 कोड़े क्यों मुकर्रर है, इसलिए कि अली मुर्तजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ये दलाइल और तरतीब के साथ मसला साबित किया। यही बात यहां भी है, हमारे उलमा ने लिखा है कि हजरत अली मुर्तजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बात का मतलब यह है कि अबू बकर उमर से जिसने मुझे अफजल कहा मैं उसे 80 कोड़े मारूंगा, इसका मतलब यह है कि अगर हजरत अली मुर्तजा को अफजल कहता है तो वो अबू बकर उमर पर इल्जाम लगाता है, क्योंकि अफजल ये थे तो खिलाफत उन्होंने ले ली, ये इल्जाम है। जब उन पर इल्जाम लगाएगा तो वो मफजूल थे, तो खिलाफत मफजूल होने के बावजूद अफजल को नदी फलाना फास्ता मफजूल ने ले ली, तो उसने अदल छोड़ा, जब उसने अदल छोड़ा तो उसने जुल्म किया, जब जुल्म किया और अदल छोड़ा तो वो अदूल न रहा, और जो अदूल न हो उसका दिया हुआ कुरान भी मकबूल नहीं होता, उसकी दी हदीस भी मकबूल नहीं होती, लिहाजा दूर तक बातें फैलेंगी, इसलिए इसकी सजा 80 कोड़े बनती है जो किसी इल्जाम तराश को मिल नहीं जाता। सुना दलाइल के साथ बातें होती है, इधर ढोले भाई नहीं चलते, इधर बैंड नहीं चलते, इधर दलाइल की दुनिया है, कुरान चलता है, हदीस चलती है, फरमाने मुर्तजा करीम चलता है। मैं गुफ्तगू का दूसरा पहलू शुरू करने लगा। इस दौर में इस वक्त हम मजहबी लोग हैं, हमारा इस तबके और इस महकमे के लोगों से हर वक्त रब्ता है। हम देखते हैं कि कम से कम पाकिस्तान में शायद कोई बंदा ऐसा हो जो इस बात का मुनकर हो, वरना तकरीबन हर बंदा, हर स्टेज, हर बंदा अपने आप को जो सुन्नी कहता है वो अबू बकर सिद्दीक को अफजल मानता है। लेकिन गलत इल्जाम भी नहीं लगाना चाहिए, रौला क्या है? मैंने देखा है लाहौर वाले भी, इंडी वाले भी, कराची वाले भी, मैं मिसाल के तौर पर शहरों के नाम ले रहा हूं, मेरा किसी की तरफ इशारा नहीं है, उभे तो लेके लम्बे तक सब सिद्दीक अकबर की अफजलियत और खलीफा बिला फस्र और अबू बकर ये नारे लगा रहे हैं और जलसे कर रहे हैं। बात क्या है? अब वो बात आपने सुनी, वो बात ये कहते हैं जी अबू बकर अफजल है, लेकिन अगर कोई ना माने तो फर्क को नहीं पड़ता, ये बजाहिर छोटी सी दंडी है, लेकिन यहां चंगा भला बंदा फंस जाता है। सुना फर्क पड़ता है, फर्क ना पड़ता तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो एक बंदे को देखा अबू दर्दा को कि वो किसदीक से आगे आगे लग के चल रहा है, उस हस्ती से आगे लग के चल रहे हो जिससे अफजल बंदा नबियों के बाद इस सूरज ने नहीं देखा, आगे लग के चलने का हुजूर नोटिस ले रहे हैं, तू कहना है फर्क को नहीं पैदा। और सैयद अली मुर्तजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो अबू बकर उमर को अफजल न माने उसे 80 कोड़े मार रहे हैं, तू कहता है फर्क को नहीं पड़ता। अल्लाह इसमें फर्क देखता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसमें फर्क बताते हैं, अली मुर्तजा फरमाते हैं कि फर्क पड़ता है, और तू कहता है फर्क को नहीं पड़ता। याद है आप फंसे हुए हैं, और जो दलाइल आप लिए फिरते हैं ना कती और जमीन, पटारी ना खुल जाए, आपके अपने अकायद ऐसे ऐसे हैं जो जन्नी भी नहीं है, जन्नियाते मोतबला भी नहीं है, उससे भी जितनी सतह के अकायद आप दिए फिरते हो और उनके ऊपर सच्चे खबर नहीं होने देते किसी को, मैंने नाम लेना शुरू कर दिया आंखें खुल जाएंगी। यही स्टैंड का ध्यानियों का कहते नहीं ठीक है, हुजूर आखिरी नबी होंगे, ईसा अलैहिस्सलाम का नज़ूल होवे ना होवे
एडी गल काफत ना आखो ना। ये लोग एस्टेब्लिशमेंट चाहते हैं, एडजस्टमेंट चाहते हैं, सेटलमेंट चाहते हैं और अपने आप को इस्लाम के अंदर जगह देना चाहते हैं। और जिसने सुन्नियों में जगह बनानी हो वो भी कादियानियों की तरह ऐसी ही हरकत करता है। मुसलमानों को सुन्नियों को फर्क पड़ता है, जो बीच में अपने आप को फिट करना चाहते हैं उनको फर्क नहीं पड़ता होगा। एक और सवाल उठाया जाता है कि ठीक है अफजल तो अबू बकर सिद्दीक ही है लेकिन वो सियासत में अफजल है। जनाब इसका जवाब भी सुन लीजिए। नबी करीम रऊफ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वो यार है जिसके बारे में कुरान के अंदर सबसे ज्यादा आयतें अगर किसी सहाबी के बारे में नाजर हुई तो उसका नाम अबू बकर सिद्दीक है। और सबसे बड़ा मुत्तकी अगर अबू बकर है तो सबसे बड़े मुत्तकी आप क्या समझते हो? जरदारी सबसे बड़ा मुत्तकी है? सबसे बड़ा मुत्तकी, सबसे बड़ा वली होता है वो सिर्फ सियासतदान नहीं होता। खुदा का खौफ कीजिए और सुनिए। नबी करीम रऊफ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी दिनों में सही बुखारी सही मुस्लिम और अनगिनत किताबों में हदीस मौजूद है, आका ने फरमाया मुरू अबा बकरन फलयुसल्ली बिन्नास, अबू बकर से कहो लोगों को नमाज पढ़ाए। जिसको हुजूर ने इमामत के मुसल्ले पे खड़ा किया है, इमामत का मुसल्ला सियासी मुसल्ला होता है और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसल्ला दिया है ना। यहां मुझे एक बात याद आ गई, क्लिप एक बड़ा वायरल है, हजरत पीर सईद फिदा हुसैन शाह साहब हफ्साबादी दामद बेकादम आलिया बड़ा जने ने ठट बनया किसी महफिल में खड़े हैं और इस किस्म के लोगों की तरफ मुंह करके उंगलियां कर करके इंज बयान दे रहे कि सिद्दीक अकबर ने नमाज पढ़ाई, तमाम सहाबा ने उनके पीछे नमाज पढ़ी, इसने अली मुर्तजा ने भी उनके पीछे नमाज पढ़ी, पीछे खड़ो के अली मुर्तजा ने आख्या पीछे इस इमाम ने। और इस उम्मत का सबसे पहला इमाम सिद्दीक अकबर है। जिसको इमामत हुजूर ने दी है वो सिद्दीक अकबर है। एक और बात भी जाते जाते हल्का तो ये भी ना समझना कि ये इमाम बन गए तो इनके पास इल्म नहीं था। खुदा की अजमत की कसम कुरान भी बताता है, अल अतका से मैं साबित कर चुका हूं कि इल्म भी सबसे ज्यादा सिद्दीक के पास है। हदीस भी बताती है, यही हदीस इमामत वाली बताती है, हुजूर की अपनी हदीस अलग मौजूद है कि सबसे ज्यादा हकदार इमामत का कौन होता है। फरमाया सबसे बड़ा कारी, उस जमाने में कारी आलिम को कहते थे, सबसे बड़ा आलिम इमामत का सबसे ज्यादा हकदार है। हुजूर फरमा रहे हैं, ये हदीस मुस्लिम शरीफ में है और बुखारी मुस्लिम और बेशुमार किताबों में फरमाया वो हदीस मौजूद है कि अबू बकर से कहो इमामत कराए। तो इमामत का हकदार अगर अबू बकर है तो सबसे बड़ा आलिम भी फिर अबू बकर सिद्दीक है। और बुखारी में अबू सईद खुदरी का फरमान मौजूद है, कान अबू बकर आलमना, अबू बकर हम सब में बड़ा आलिम था। ये बुखारी के हदीस नंबर 466 है, जाओ पढ़ो, डाइजेस्ट पढ़ना छोड़ दो। अब इनके पास कोई और चारा नहीं सिवा इसके कि इमाम बुखारी की मुखालफत करें। हाँ वो तो सानू पता है, तुम्हें जी पीड़ा है, तुम्हें पूरे इस्लाम नाल मुखालफत है, तुम्हें कुरान नाल भी इख्तलाफ है। नेक्स्ट टुटा फुटा लिफ्ट मिल जाएगा अल्लाह ताला को, सीधा जरा पाक की शान में कोई आयत नाजिल करनी चाहिए थी इनका, इसकी तो क्या बातें होने लगी है। थोड़ा जो कुछ मौजूद है ना उसकी रोशनी में गल होगी, बाकी इसको बदेगा तो अपने ईमान की खैर मनाओ। खैर मना में ये तियातर कह रहा है, तानू पता है कि हो चुका है देने था। तो बात हो रही थी कि ये रूहानी खलीफे हैं, इनको इमामत का मुसल्ला दिया गया है और पीछे इस इमाम ने सबने नमाजें पढ़ी हैं। और सुनिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अबू बकर उमर सय्यदा कुहूल अहले जन्नत, अबू बकर उमर जन्नती बूढ़ों के सरदार हैं, जन्नती बूढ़ों की सरदारी ये सियासी होता है। तो फिर हसनैन करीमैन के बारे में भी ये हदीस मौजूद है, वहां क्या कहोगे? सुना सुन्नी से ईमान सलामत रख के बाद समय तो तुम्हें पता चलेगा कि हसन हुसैन भी वली हैं, अबू बकर उमर भी वली। ये अबू बकर उमर जन्नती बूढ़ों के सरदार हैं, ये कहां लिखा हुआ है? ये त्रिमजी शीफ में
इब्ने माजा में, मुस्नद अहमद में, एक एक किताब में कई कई बार, तबरानी में, बेशुमार किताबों में इसको रिवायत करने वाले बहुत सहाबा इकराम हैं। अनस बिन मालिक इसे रिवायत करते हैं, अबू सईद खुदरी से रिवायत करते हैं, अबू जुहैफा इसे रिवायत करते हैं, हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह से रिवायत करते हैं, अली अल मुर्तजा भी इसे रिवायत करते हैं। किताबों के नाम भी ठीक नहीं है, हस्तियों के नाम भी ठीक है, कावड़ न करें। कुरान हदीस के सामने कावड़ नहीं करेंगी, सिर उड़ा रखेंगे। हदीस में आता है कि आसमान में तेरे मेरे दो वजीर हैं, जिब्राइल और मीकाईल, और जमीन में मेरे दो वजीर हैं, अबू बकर और उमर। अब बताओ क्या आसमान के वजीर भी सियासी वजीर हैं? रूहानियत अली मुर्तजा के जमाने में उसी तरह उरूज पर थी जिस तरह अबू बकर उस्मान के जमाने में उरूज पर थी। वो जरा मुश्किल लफ्ज है, सूरत खिलाफत और माना खिलाफत। माना खिलाफत का मतलब है रूहानी विलायत, मतलब रूहानी विलायत चारों यारों के जमाने में एक जैसी थी। हाँ, सूरत खिलाफत सियासी हवाले से पहले दो यारों के जमाने के हालात ज्यादा तगड़े थे। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत शाह रज़ा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अपनी किताब अल मुस्तनद अल मुतमद, ये अरबी में अकायद की किताब है, उसमें आप लिखते हैं कि ये जिस किसी ने कहा है ना, यह किसी एक आध का उठ पटांग कौन, ये सियासी तकसीम, सियासत और रूहानियत। हाल हजरत लिखते हैं, जरा सुना, खिड़कियां खोल के बात सुनना। हाल हजरत लिखते हैं, हाजा कौलुन बातिलुन खबीस, ये सियासी और रूहानी तकसीम वाला कौल बातिल है, खबीस कौल है, मुखालिफुन इजमा सहाबा व ताबईन, तमाम सहाबा और तमाम ताबईन के मुत्तफिक का फैसलों के खिलाफ है। वल अफजलियत फी कसरत सवाब व क़ुर्ब रब अरबाब, और अफजलियत का ताल्लुक सवाब ज्यादा मिलने से है, व क़ुर्ब रब अरबाब, रब अरबाब का क़ुर्ब हासिल करने के साथ अफजलियत का ताल्लुक है। यानी सवाब में कसरत भी अबू बकर उमर के पास है, और रब अरबाब का कुर्ब भी इन दोनों हस्तियों को सबसे ज्यादा हासिल है, इसलिए ये बाकी तमाम सहाबा इकराम से अफजल है। मैंने इख्तिसार के साथ अफजलियत तस्दीक़ की, और फिर इस पर की जाने वाली दो अटकलें, यदि फर्क को नहीं पड़ता तो सियासी और है रूहानी और है, इसका मैंने मुकम्मल रद्द आपके सामने कर दिया। और अभी मैं ये बता दूं कि मैं इख्तिसार से काम ले रहा हूं। तीसरी और आखिरी बात यह है कि इन हस्तियों के चारों यारों के अलावा जितने भी सहाबा इकराम हैं, अहले बैत अतहार हैं, उनके बारे में अज़ीज़ाने गिरामी ये उसूल याद रख लेना कि इन सब को जो कुछ मिला है हुजूर के सदके मिला है, मरकज हुजूर की जात है। कुरान कहता है अन्नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहु उम्महातुहुम, ये सूरत आज़ाब है, जरा आयत गौर से सुन लो और पूरी तरतीब के साथ पूरे अल्फाज ज़हन में रखो, फिर मजा आएगा, फिर लुत्फ आएगा, फिर समझ आएगी। आका फरमा रहे हैं, अल्लाह फरमा रहा है अन्नबियो औला, एक होता है मौला और एक होता है औला। मौला सारे इंसान हो सकते हैं, लेकिन औला अगर है तो वो नबी की जात है, मौला से ऊपर औला होता है, जैसे कहते हैं सबसे औला आला हमारा, तो औला हुजूर हैं और हुजूर के सदके से ये भी मौला है, ये भी मौला, और हुजूर जब औला है तो साथ अगले अल्फाज का है, तो अगली आयत नहीं है, उसी आयत को मुकम्मल ही नहीं किया जा सकता जब तक अगले अल्फाज ना हो। अगले अल्फाज है अज़वाजुहु उम्महातुहुम, नबी की बीवियां मोमिनों की माएं हैं, नबी के औला होने के साथ नबी की बीवियों का मोमिनों की माएं होना साथ जोड़ के पढ़, तुम्हें पता चल जाएगा कि मौला और औला का अक्स अगर है तो अज़वाजुल मुतहररात में भी मौजूद है। ये इनके पास शेर व शायरी है, कुरान पढ़ो पूरे सियाक को सबाब के साथ पढ़ो, अग्गा पीछे रला के पढ़ो, पूरी पूरी आयतें पढ़ो, तुम्हें लग समझ जाएगी। एक और बात नियर्ज कर दो, जो अज़वाज मुतहररात को गालियां देता है वो गुस्ताखे सहाबा है या गुस्ताखे रसूल? गांधी रहते इस इलाके में लोग बड़े गैरती होते ना,
दस काम तेन कोई गाल कटे ते तेरी बीवी कोई गाल कटे ते फर्क है कि कोई ना हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नारा लगे तो चार नारे चार यारी। मैं बात बड़े तरीके से करने लगा, चार नारे चार यारी, सवा लख नारे रिसालत, ये बात ठीक है कि नहीं? रसूलुल्लाह का नारा सवा लख होना चाहिए कि नहीं? और अगर कोई कहे चार नारे चार यारी सवा लख नारे सिद्दीकी, उसने बेइज्जती किसकी की? हुजूर अलैहिस्सलाम से किसी को नहीं बढ़ाओ, हुजूर का एक नारा लगे और सिद्दीक का सवा लख नारा लगे, सुन्नी की गैरत को नबी पाक अलैहिस्सलाम की शान में यह तनकीस गवारा नहीं है। ओ चले आपको आप समय नारायण भी जायज है, नारायण रिसालत भी जायज है, नारे सिद्दीकी भी जायज है, नारे फारूकी उस्मानी, नारे हैदरी, नारे हसनी, नारे हुसैनी, खुदा की अजमत की कसम सब जायज है। हम इख्तिसार के पेश नजर दो लगा देते हैं, नारे तकबीर और नारे रिसालत, पर लंबी लिस्ट में भाने पे जाए वरना जायज सारे हैं। बदगुमानी खुदा के लिए ना करना, मैं कयामत के दिन हो सकता है मेरे बारे में बदगुमानी करो तो हो सकता है सवाल कर। मैं जो कह रहा हूं उसको समझने की ईमान की खिड़कियां सो खोल कर कोशिश करो। तुझे जो सवा लख नारे लगते हैं ना, वो बिल्कुल हुजूर अलैहिस्सलाम की शान के खिलाफ है। अज़वाजे मुतहरात को गाली देना हुजूर की तौहीन है, और हुजूर का सवा लख नारा लगाना लगाने के बजाय किसी भी सहाबी का सवा लख नारा लगाना हुजूर की बेइज्जती। एक बात और करूं, शान रिसालत के हवाले से बात करने लगा। हमारे उलमा ने लिखा है कि वो जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान हमारी किताब सही बुखारी में और दूसरों की किताब उसूले काफी में, हमारे पास बुखारी से ऊपर हदीस की किताब कोई नहीं, उनके पास उसूले काफी से ऊपर हदीस की किताब कोई नहीं, दोनों किताबों में लिखा हुआ है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारी मीरास दौलत नहीं होती, हमारी मीरास इल्म होता है। नबियों का विरासत इल्म है। अब सुन्नियों के अकीदे पे इतराज करने की बजाय किबला सोना अजीज, आपको उसूले काफी के अल्फाज का पहले जवाब देना होगा, वो जवाब नहीं है सिवाय गुस्सा करने के। वहां लिखा हुआ है और एक नहीं कई मकामात पे लिखा हुआ है, एक से ज्यादा मकामात पे लिखा हुआ है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नबियों की विरास दिरहम और दीनार नहीं होते, इनकी विरास इल्म होती है। अब कुरान में यूं है, पहले इस किताब का जवाब दो, उस आयत को हम समझते हैं, वहां पर भी इल्मी विरास दाऊद अलैहिस्सलाम की इल्मी विरास सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास थी। दाऊद अलैहिस्सलाम ने कोई दौलत ऐसी नहीं छोड़ी, वो दौलत तो सुलेमान अलैहिस्सलाम को उनकी नबूवत और रिसालत की वजह से और हिकमत की वजह से अल्लाह ने अता की थी, तो उनका एक जुदागाना मकाम और शान है। तमाम नबी में अपने वादे ग्रामी से भी उनका मकाम इस लिहाज से जुदागाना है। तो इस किस्म की आयतों का वो मतलब ही नहीं सोना जो आप उठाए फिरते हो। एक बात करोगे दस जवाब आएंगे। हमारा सवाल ही और है, हमारी बुखारी बोले और जनाब की उसूले काफी बोले कि नबियों की मीरास इल्म होता है, तो तुम हमारे सहाबा करम के दरबारों की बातें करते हो जिनके दरबार था ही खुदा की अजमत की कसम मुख्तसर सी कुल्लियां होती थी उन अल्लाह के दरवेश में, मस्जिद नबी में ही फैसले होते थे, उनके अपने घर भी पक्के नहीं थे, मजबूत नहीं थे और खुले नहीं थे, चंद गज की कोठड़ियों में जिंदगी गुजार गए। वो बंदा पैदा नहीं हुआ जो साबित करे कि अबू बकर उमर का दरबार था, दरबार ही नहीं था। डायलॉग बोल देना आसान है लेकिन उनकी जायदादें साबित करना बहुत मुश्किल है, और जायदादों की बात के हवाले से जो मैं कहना चाहता हूं, दुनिया इस्लाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये इरशाद काफरों को दिखाते हैं कि देख लो हमारे महबूब ने मीरास नहीं बनाई,
उलमा ने लिखा है कि आका ने जो फरमाया ना कि हमारी विरासत आगे तकसीम नहीं होती, हम जो कुछ छोड़ जाए सच का है, उसकी वजह उलमा ने ये लिखी है ताकि मुखालिफीन इस्लाम ये ना सोचें कि अपने औलाद के लिए जायदादें बनाते रहे। सुभान अल्लाह, अजमत रिसालत के ऊपर ज़र्ब लगाना ये सुन्नियों का काम नहीं, सहाबा इकराम के साथ मुखालफत के बहाने से दरअसल रसूलुल्लाह की शान घटाने वालों का ये करतूत है। इस मौजू पर इस हवाले से ना सोचो, इस पर इस हवाले से सोचो कि इसमें आका की शान कितनी बड़ी थी, इस शान को घटाने की साजिश किस हवाले से की गई, तरह तरह के वर्णन खड़े गए। और एक मुख्तसर सी बात और कर दूं, खुदा की अजमत की कसम, सिद्दीक अकबर की सगी बेटी हजरत आयशा सिद्दीका हुजूर की ज़ौजा है, हुजूर की अगर ज़ाहरी मीरास होती तो उनका हिस्सा था कि नहीं था। उमर फारूक की सगी बेटी सीधा हफ्जा हुजूर की ज़ौजा है, अगर नबियों की विरासत होती तो उमर फारूक की बेटी का हिस्सा था कि नहीं था। उमर फारूक ने भी सिद्दीक अकबर ने भी अपनी सगी बेटियों को भी मीरास रसूल करीम नहीं दी, इंसाफ की हद हो गई। इंसाफ की पहली ईंट उस दिन रख दी गई थी जब मीरास रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से अपनी सगी बेटी को अबू बकर उमर दोनों ने हिस्सा नहीं दिया। और अब भी अगर कोई अबू बकर उमर की शान पर एतराज करे जिन्होंने अपनी सगी बेटियों को मालूम रखकर इंसाफ की इंतहा कर दी है तो फिर आई आल्सो डैम केयर, वी डैम केयर, और मुस्लिम वर्ल्ड डैम केयर्स। मैंने साथ साथ घड़ी पे नजर रखी है, मेरी गुफ्तगू तीन हिस्सों में मुनकसर। पहला हिस्सा सिद्दीक अकबर की अफजलियत पर मुतअद्दिद दलाइल, दूसरा हिस्सा इस अफजलियत पर बहाने बहाने से की जाने वाली चोटें और उनका जवाब, और तीसरा हिस्सा था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो शान जिसको सहाबा इकराम की मुखालफत के बहाने से टारगेट किया जा रहा है, शान मुस्तफा का दिफा। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बहुत बड़ा कारनामा, शायद सबसे बड़ा कारनामा जो सर अंजाम दिया वो क्या है, आपने जड़े तैयार किए। सुनाओ, जिस हस्ती ने तमाम नबियों से ज्यादा शागिर्द और सहाबी तैयार किए हों, जिनकी लाख एक लाख 25,000 के करीब तादाद है नबियों की तादाद के बराबर, वो हस्ती कामयाब है कि नहीं है? और जो कहे कि अबू बकर उमर और 1,25,000 सहाबी सिर्फ 4 के सिवा सारे मुनाफिक थे, सारे मुर्तद हो गए थे, उसने सहाबा का इनकार किया या शान मुस्तफा का इनकार किया? मैं बेशुमार पहलुओं से साबित कर सकता हूं और बहुत दलाइल है। ये दरअसल हम लोगों की फिरकी सहाबा पर अटकी हुई है, ये लोग हुजूर अस्सलाम के मुखालिफ हैं, शान मुस्तफा पर कदम ब कदम अटैक करते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये तमाम सहाबा, इनकी अजमत तक असल रसूलुल्लाह की कामयाबी है। दुनिया के गैर मुस्लिम भी मान गए। माइकल हर्ट अपनी किताब दी 100 में लिखता है इस कायनात में सबसे कायनात सबसे कामयाब हस्ती हुजूर की, 100 दुनिया के चोटी के बंदे उस किताब में उसने लिखे, सबसे पहले उसने हुजूर का नंबर लिखा, और 100 में उमर फारूक का भी शुमार किया हुआ है, 52 नंबर हस्ती। और अगर लिखते हैं और किताबों में, ये अंग्रेज लिखते हैं कि अगर एक उमर और होता तो पूरी दुनिया के ऊपर इस्लाम का झंडा लहरा चुका होता। की अजमतें दरअसल हुजूर की अजमतें हैं, और सहाबा इकराम पर अटैक कर इनको गलत कहना, सबको मुनाफिक माज़ अल्लाह कहना, ये दरअसल नबी पाक की अजमतों का इनकार है। अब गिन लो वो बातें, मैंने कितने हुजूर की शान के हवाले से आपको बताई है कि सारे लोग दरअसल सहाबा पर, इनको सिर्फ गुस्ताखे सहाबा नहीं, ये गुस्ताखे रसूल हैं, दरअसल ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाकाम माज अल्लाह साबित करना चाहते हैं। सुभान रब्बिक रब्बिल इज्जत अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।